जैसा मऊगा पर बात लागू होता। एक कोठे वाली एक लड़के से बोलती है कि जाओ तुम अपनी माँ का कलेजा निकाल के लाओ, तो मुझे विश्वास होगा कि तुम मुझसे प्यार करते हो। वो लड़का जाता है और अपनी माँ का कलेजा निकालता है। घर से बाहर निकलते वक्त जब लड़के को चौखट पे चोट लगता है तो माँ के कलेजे से आवाज निकलती है कि बेटा संभाल के रफ्तारी। और वो लड़का कलेजा उस कोठे वाली के पास लेके जाता है तो वो कोठे वाली बोलती है कि अरे भावा माधर जात, जो तुमको पैदा किया जब तुम उसके नहीं हो सके तो मेरा क्या होगे, मेरा क्या होगे।